अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ एक देसी टोटका शेयर करूंगी जो कि मैं अपने लिए ही बना रही हूँ, क्योंकि पिछले 2 दिनों से मेरा गला बहुत ख़राब है और नज़ला और खांसी है, तो इसके लिए मैं बना रही हूँ। सोचा आपके साथ भी मैं शेयर कर दूँ। तो यहाँ पे मैंने एक अंडा बॉईल किया है और अंडे के साथ जो मैं मसाला बनाऊंगी वो मैं आपसे बताती हूँ कि बहुत ही फ़ायदेमंद है अगर आप अंडा इसके साथ लगा कर खाएँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे जो है 1 चुटकी ज़ीरा और 6 से 7 अदद काली मिर्च ली है मैंने। इन दोनों को कूट लेंगे। इसको मैंने बारीक नहीं पीसा है, कूट लिया है इसको। अब इसके साथ हस्बे ज़ायक़ा नमक ले लेंगे, तो नमक भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी थोड़ा सा, और साथ ही 2 चुटकी हल्दी डालूँगी मैं इसमें। हल्दी के भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं, खांसी के लिए बहुत ही अच्छी होती है। तो जब भी नज़ला ज़ुकाम खांसी हो या गला ख़राब हो तो आप इस तरह का ये मसाला बना लें और अंडा बॉईल करके ये उसके साथ खाएं, तो बहुत जल्दी आपको आराम होगा। और अगर रात सोने से पहले आप ये करें तो बहुत अच्छा रहेगा। इसको खाने के बाद जो है पानी बिल्कुल नहीं पीना 1 घंटे तक। अंडा अगर आप थोड़ा कच्चा बॉईल करें, यानी कि आधा बॉईल हो और आधा कच्चा हो, तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। ये जो मैंने बॉईल किया है कुछ ज़्यादा बॉईल हो गया है, तो सर्दी अगर इसकी कच्ची हो थोड़ी सी तो वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। और सबसे मेन चीज़ जो होती है वो परहेज़ होता है, यानी कि ठंडी चीज़ों से हमें बचना चाहिए, ठंडा पानी ना पिएं। और जब भी इस तरह की सिचुएशन हो तो हमें जो है केला भी नहीं खाना चाहिए। मैंने कल केला खा लिया तो उसकी वजह से मेरा गला और ज़्यादा मज़ीद ख़राब हो गया है। तो इन चीज़ों से हमें लाज़मी परहेज़ करना है। तो आप इस तरह से मसाला लगा कर खाएँ। अंडा भी इस तरह अच्छा लगता है जब मसाला लगा के खाते हैं। और दूसरा है कि इससे हमारे खांसी और गले में जो हमारा ख़राब होता है उसमें भी बहुत जल्द आराम आ जाता है। अगर आपका ये मसाला बच जाए तो ये ख़राब नहीं होता, आप इसको रख दें संभाल कर, अगली बार भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो व्यूअर्स फिर मिलेंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।